साहेब मैं आत्माराम बोलते। नमस्कार। बोला। पिछले महीने हमारा टीवीएस स्कूटी गुम हो गया था, उसका कंप्लेंट किया था साहेब। तर काय? उसका कुछ पता चला? अरे तिच्या इकडे लोकांच्या टाटा सफारी गायब होतात त्याचा पत्ता लागत नाही. तुझी स्कूटी काय चीज आहे रे? हा? तुम्हारा नाम क्या है? नाव उदय मोहिते. नाम जानकर क्या करेगा रे? हाँ? बड़े बाप की औलाद है तू? डीएसपी को कंप्लेंट करेगा? उसके बाप को भी बोलेगा ना तो भी कुछ नहीं मिलेगा तेरे को. तेरी स्कूटी के एक एक भाग को अलग करके चोर बाजार में बेच दिया. जा ढूंढ ले जाकर. मिस्टर उदय मोहिते, तुम्हारा फैक्स मशीन ऑन है क्या? क्यों? तेरे को क्या? मुझे कुछ नहीं, तुम्हें सस्पेंशन ऑर्डर भेजा है. ठीक से छपा है कि नहीं देख लो, वरना फिर से भेजता हूँ. सर आप कौन बोल रहे हैं सर? सीएम. सर